अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज ये हमारे पास एक फ़ोन आया है जिसका कार्ड एक्सेप्ट नहीं करता, मेमोरी कार्ड की जैकेट जिसकी टूटी हुई है बिल्कुल। तो हम इसको आज आपको सिखाएंगे कि ये जैकेट कैसे लगाते हैं, इसको रिमूव करने का तरीका बताएंगे। सबसे पहले नाखून की मदद से इसको ओपन कर लें, इसका केसिंग उतार लें एहतियात से। केसिंग उतारते हुए इस चीज़ का ख़ास ख्याल करना है कि इसमें स्टिप होती है स्पीकर की, माइक की और एलसीडी की, उसको नुकसान ना पहुंचे, वो टूटे ना, क्योंकि वो बहुत नाजुक चीज़ें होती हैं। ये वाली स्टिप सबसे पहले इसका ये बबल पैड रिमूव कर लें ताकि ये ख़राब ना हो जाए। अब इसका माइक रिमूव कर लें, क्योंकि ये जैकेट हीट की मदद से लगेगी तो ये सब चीज़ें उतारनी चाहिए, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगी। अब हम जैकेट की तरफ आते हैं। अब हम इस पे आईसी वाली पेस्ट लगाएंगे और हल्की हल्की हीट देंगे। हीट देते हुए इस चीज़ का ख्याल रहे कि उसका टेम्परेचर और एयर दोनों बराबर हों। और इससे दूसरे आईसी को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। जी दोस्तों, ये हमने रिमूव कर ली है जैकेट। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने जैकेट रिमूव कर ली है। अब जो कि हमारे पास एक डेड बोर्ड पड़ा हुआ है जिस पे एक जैकेट लगी हुई है जो बिल्कुल ठीक है और सही है। अब हम एहतियात से इसको रिमूव करेंगे ताकि ये उस पे लग सके। इस पे भी हम पेस्ट लगाएंगे और हल्की हल्की हीट, पहले से कम टेम्परेचर में हीट देंगे नीचे वाली साइड से, ताकि वो जैकेट ख़राब ना हो। जी दोस्तों, ये जैसा कि आपने देखा कि हमने सही सलामत जैकेट रिमूव कर ली है। अब हम वापसी उसी बोर्ड की तरफ आते हैं। जैकेट का कवर ओपन करके सेंटर वाले पॉइंट मैच कर लेंगे।
ताकि आसानी से लग सके। पॉइंट के ऊपर मैच कर लिया, बिल्कुल ऊपर रखना है। अब काविये की मदद से हम इसको लगाएंगे। इसके पॉइंट, सेंटर वाले पॉइंट मजबूत कर लिए हैं। अब हम बाहर वाले पॉइंट पे की तरफ आते हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कि ये काम करती है कि नहीं। अब हम वापसी बबल पैड लगाएंगे। वापसी माइक भी लगाएंगे। मुकम्मल तरीके से पैक कर देंगे। अब हम इसमें आपको कार्ड लगा के चेक करवाएंगे, मेमोरी कार्ड। वीडियो बनाने का मकसद ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए है जो कि न्यू हैं, न्यू इस फील्ड में आ रहे हैं। वो देखें, आप देख सकते हैं कि मेमोरी कार्ड ऊपर शो हो चुका है। अभी ये मेमोरी कार्ड भी आ चुका है ये साइड में। ये देखें दोस्तों, इसमें गाने भी आ चुके हैं। मेमोरी कार्ड मुकम्मल तौर पर शो हो चुका है।